हेलो गाइस, आप देख सकते हैं ये टॉर्च किस तरह ख़राब हो चुका है। आज मैं इसको रिपेयरिंग करके दिखाता हूँ। वो देखिए, आप मैं रिपेयरिंग कर दिया हूँ। ये देख सकते हैं, इसका लाइटिंग बहुत अच्छा है। इसका लाइट ऊपर धीमा आता है, उसमें डीपर लाइट भी है और साइड में 10 लाइट है, वो भी देख सकते हैं। कलर लाइट भी है, लाल और ब्लू। काफ़ी सुंदर ये लाइट है। ये मार्केट में बहुत अच्छी बाजार इसका पकड़ा हुआ है और आप ले सकते हैं।